हम फैलाया गया, किस तरीके से उकसाया गया लोगों को कि आप देख रहे हैं मस्जिद तो सामने खड़ी है, कोई दिक्कत कोई किसी ने नहीं उकसाया। शुरू के 10-15 मिनट का खेल था, वो कौन लोग थे, कहाँ से वीडियोस भी सामने अरे आई सुने तो सही मेरी, बाहर निकल कर आओ, जुल्म हो रहा है। मेरी तो सुनो। अब क्वेश्चन होता है या मतलब मुझे बयान करना है आप। जिसने पत्थर फेंके उसकी वीडियो आई, और मेरे ख्याल से वो 10-15 मिनट का सेशन था जो चला था पत्थरबाजी का, उसकी वीडियो पुलिस ने उन्हें उठा लिया, पर उठा के उन्हें बंद कर दिया वीडियोस में, तो बात खत्म हो गई। अब इसके आगे का चैप्टर क्या है, किसने उकसाया? उकसाते तो यहाँ पे इतना शांत माहौल होता।